यहाँ बढ़ रहे हैं, आप देख ही रहे हैं। और सरकार ने अभी तक जिम्मेदारी नहीं ली है जिसके लिए, हालांकि स्वयं मुख्यमंत्री ने कहा हम लोगों से चूक हुई है। अगर चूक हुई है तो स्वास्थ्य मंत्री का इस्तीफा क्यों नहीं लेते हैं? स्वास्थ्य मंत्री ने झूठे भी इस्तीफा नहीं दिया, पेशकश भी नहीं की। मुख्यमंत्री राजनीति कर रहे हैं, अपनी कालिक को छुपाना चाहते हैं, तमिलनाडु की बात करते हैं, अलग अलग बातें करते हैं, इसकी गलती उसकी गलती। अरे मुख्यमंत्री दायित्व आपका था, बच्चों की मौत लगातार हो रही है, तो जब बच्चों की मौत हो रही तो उसका उत्तरदायित्व आपका है, जिम्मेवारी आपकी है। आप उत्सव मना रहे हैं, पर्यटन उत्सव कर रहे हैं, आप आपके इवेंट कर रहे हैं, आपकी कालिक छुपा रहे हैं, और बच्चों के माता पिता और मध्य प्रदेश शर्मसार हो रहा है, बच्चों के माता पिता वेदना भोग रहे हैं। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं, और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।